60 शॉट और 60 शॉट निकलेंगे। कितनी हाइट होगी इसकी? 40 फुट हाइट आ जाएगी इसकी। काफ़ी बढ़िया लग रहा है ये भी। वीडियो में भी दिखाता, काफ़ी बढ़िया है यार ये। काफ़ी जाके ऊपर जाके स्पार्कल करता, काफ़ी अच्छा है। ये क्या रेट छोटा है? हाँ, यूरोपियन गोल्ड के नाम से। यूरोपियन गोल्ड के नाम से। इसके अंदर 3 पीस है बड़े बड़े। इसकी हाइट जाएगी 150 हाइट जाएगी इसकी। 150 फीट हाइट जाएगी इसकी। हाँ जी, तो दिलदारों यारों क्या हाल है? आपका स्वागत है फिर से एक न्यू वीडियो में। तो जो आज की वीडियो होने वाली है यार, वो बहुत ही खास होने वाली है और इंटरेस्टिंग भी। तो वीडियो एंड तक देखना। और काफ़ी लोगों की यार डिमांड भी थी और बाकी भैया की भी हमारे पास स्पेशली कॉल आई थी कि बोला था कि शादी ब्याहों के सीज़न चल रहे हैं, तो बाकी काफ़ी सारे क्रैकर्स का स्टॉक आया नए नए बेहतरीन से बेहतरीन। तो भाई और शादी ब्याहों में वैसे भी आतिशबाजियाँ चलती हैं और जब तक चलती नहीं मज़ा नहीं आता। तो मज़ा ही ना। और पार्टीज़ वगैरह, न्यू ईयर भी आ रहा है, ठीक है। तो उन सब के लिए आज हम जाने वाले हैं भैया की शॉप पर, जिन्होंने बुलाया हमें स्पेशली फ़ोन करके, और बेहतरीन से बेहतरीन स्टॉक दिखाने की आपको कोशिश करेंगे। तो बस वीडियो से एंड तक जुड़े रहना। एंड तो चलो चलते हैं भैया की दुकान पर पहुंच के बात करते हैं। तो लो, हम पहुंच चुके हैं 1 सेकंड के अंदर। यो तो यारो, जैसे कि हम भैया की शॉप पर पहुंच चुके हैं और ये देखो कुछ इस टाइप का भी सामान है। शादी ब्याहों के सीज़न चल रहा है तो ये सब भी मिल जाएगा आपको। अगर दूल्हा वगैरह बनना है तो आ जाओ यहाँ। और बाकी क्रैकर्स लग रहे हैं पीछे, तो अभी दिखाता हूँ मैं आपको एक्सप्लोर करके एक एक क्या क्या रेट में और क्या क्या क्रैकर्स आए हैं। बाकी ज़्यादातर स्काई शॉट ही चलते हैं शादी ब्याहों में, रंगीन आतिशबाजियाँ। तो दिखाता हूँ मैं आपको एक्सप्लोर करके, तो बने रहो उस वीडियो से, ठीक है। और लाइक ज़रूर कर देना वीडियो को, काफ़ी मेहनत लग रही है यार, बहुत दूर से आया हूँ मैं। और सब्सक्राइब भी कर देना चैनल को, ठीक है। तो लाल कलर का बटन दिख रहा होगा आपको वहाँ नीचे, तो कर दो सब्सक्राइब। तो भाई अब मैं एक एक करके आपको क्रैकर्स दिखाता हूँ, ठीक है। तो इन भैया को तुम जानते ही होगा, आपने पहले वीडियो में भी देखा होगा। चलो भैया दिखाओ। एक ये देखो, ये क्या है? ग्रीन क्रैकर्स है। इसको खोल के दिखाते हैं। ये बर्थडे पार्टी वगैरह में यूज होता है। ये बर्थडे पार्टीज वगैरह में यूज़ होता है, शादी में यूज होता है, जयमाला के टाइम यूज होता है। इसका ही शॉट कहते हैं इसे। बाकी तो इसके अंदर हाँ मतलब कि इसमें यहाँ पे बत्ती है। हाँ इस बत्ती में यहाँ पे आग लगाएंगे तो ये ऊपर जाएगा, इसमें चमकीले आग आते हैं। हाँ, चमकीले वगैरह निकलेंगे। बाकी स्काई शॉट की तरह ही लग रहा है वैसे तो। और ये किटीज़ पार्टीज़ वगैरह में, बर्थडे पार्टी में वगैरह, शादी वगैरह में, हाँ उस टाइप में यूज़ होता है। क्या रेट है इसका? ये 200 रुपये का डिब्बा। 200 रुपये का डिब्बा। कितने पीस हैं इसके अंदर? 2 पीस होते हैं। 2 पीस हैं, 200 रुपये का डिब्बा है ये। भाई ग्रीन क्रैकर्स की मोहर लग रही है इस पे। एक ये है कॉर्नेशन का स्काई शॉट, 5 अवतार, 5 कलर इसमें। 5 कलर हैं। ये देखो, ये शायद हमने पिछली वीडियो में भी दिखाया था। काफ़ी बढ़िया है यार ये, काफ़ी जाके ऊपर जाके स्पार्कल करता, काफ़ी अच्छा है ये क्या रेट है भैया? ये 150 रुपये का है। ये 150 रुपये का पूरा बॉक्स है। नई आइटम है एक ये कलर वाला है। बाकी आप इसे शादी वगैरह में भी यूज़ कर सकते हो, पार्टीज़ में, और होली के टाइम भी काफ़ी अच्छा रहेगा ये यूज़ करने में। इसकी बत्ती में यहाँ पे आग लगाएंगे तो इसके अंदर से रंग वगैरह निकलेंगे, गुलाल जैसा, है ना? हाँ, गुलाब। ये क्या रेट है? ये 100 रुपये का है। ये 100 रुपये का डब्बा है। इसके अंदर कितने पीस हैं? 5 पीस हैं। 100 रुपये का डब्बा है ये अनार है, काफ़ी बड़ा साइज़ लग रहा है। ये देखो, मैं आपको दिखाता हूँ, बहुत बड़ा साइज़ है भाई, है ना। और कुल्हड़ वाला अनार है। बाकी इसके ऊपर चमकीली पन्नी रैप करी गई है। क्या रेट है इसका, इस वाले का भैया? ये 700 रुपये का है। इसकी हाइट जाएगी 30 फुट। इसकी हाइट जाएगी 30 फुट जाएगी। 30 फुट 3 मंजिल हाइट जाएगी। 3 मंजिल 3 मंजिल तक की हाइट है ये इसकी। शादी में चलता है ना। हाँ, शादी वगैरह की मतलब से है ये। 700 रुपये का पूरा डब्बा इसका। देखिए, एक ये इससे छोटा साइज है, इससे ये 500 रुपये का बॉक्स है। इसकी हाइट जाएगी 20 फुट। इसकी हाइट जाएगी 20 फुट, मतलब 2 मंजिल। 2 मंजिल चटर पटर करेगा। हाँ, चटर पटर करेगा। और ये 2 मंजिल तक की हाइट का है।
ये 10 फीट जाएगी, हाइट जाएगी, ये 300 ये पूरा डब्बा 300 रुपये का है और इसकी हाइट है 1 मंजिल 10 फीट। 10 फीट। ये कुछ तरह इस तरह का अनार है भैया के पास। इसमें सर्फी बनेगी, गोल्डन सर्फी बनेगी, इस टाइप का बनेगा ये। अच्छा, इस टाइप का बनेगा ये, देखो ये भी बाकी वो चटर पटर करेगा। हाँ, चटपटा करेगा ये। सारे ही करेंगे चटर पटर ये मतलब। सब शादी का आइटम दिखा रहा है, जो शादी में हाँ। होती है ना आजकल, जो शादी में, हाँ, शादी जो वगैरह होती है, उसमें में। और बाकी न्यू ईयर भी आ रहा है तो न्यू ईयर के मतलब से भी है। हाँ। एक भाई ये देखो, एक ये है 105 कॉर्नेशन का है। ये क्या चीज़ है भैया? ये स्काई शॉट है, इसमें 105 बॉल बनेगी। 105 बॉल बनेगी, स्काई शॉट है। ये 180 रुपये का है। 180 रुपये का है। बाकी इस टाइप की बढ़िया। बॉल बनेगी। किस टाइप की? ये देखिए, ये इस टाइप की बॉल बनाएगा तो ये इसके अंदर ऐसा ही निकलेगा सेम टू ऐसे सेम। निकलेगा, इसमें अच्छा, ये ये इसके अंदर से कितने शॉट निकलेंगे? इसमें 12 शॉट निकलेंगे। 12 शॉट निकलेंगे। एक ये देखो भाइयों, एक ये कॉर्नेशन का 12 शॉट है। ये भी स्काई शॉट कितने? 15 शॉट है, सॉरी। इसके अंदर 15 शॉट निकलेंगे। शॉट बन के रहेंगे। अच्छा, इस टाइप के शॉट निकलेंगे। ये वो वाला नहीं है जो एकदम से क्रैकलिंग कर देता है, बस और कुछ नहीं होता है। ये स्पार्कल करेगा, फैलेगा। ये क्या रेट है? ये 400 रुपये का है। 400 रुपये का ये पूरा डब्बा है। और ये कितने का बताया था? 180 180 रुपये 180 रुपये का है। का। ये स्काई शॉट है, हाँ, यूरोपियन गोल्ड के नाम से। यूरोपियन गोल्ड के नाम से। इसके अंदर 3 पीस है, बड़े बड़े। इसकी हाइट जाएगी 150 फीट हाइट जाएगी इसकी। 150 फीट हाइट जाएगी इसकी। और ये ऊपर जाके पूरा फैल जाएगा अच्छी तरह। ऊपर जाके स्पार्कल करेगा काफ़ी अच्छा। और 150 फीट इसकी हाइट जाएगी ऊपर तक। यूरोपियन गोल्ड स्काई शॉट 3 है इसके अंदर, 3 पीस हैं। क्या रेट है इसका? ये 350 रुपये का है। 350 रुपये का पूरा डब्बा है। काफ़ी लार्ज सेल है इसके अंदर। एक ये है भाइयों, ग्रीन क्रैकर्स जॉय 25। ये ऊपर जाके क्रैकलिंग करेगा, चटपटा करेगा, ऊपर जाके क्रैकलिंग करेगा, चटर पटर। और ऊपर जाके पूरा फैलेगा ये। मतलब स्काई शॉट टाइप ही है। ये ग्रीन टाइप है, ये बहुत अच्छा। बड़ी आइटम है। ये आजाद कंपनी की नई आइटम है, ये बहुत नई आइटम है। अच्छा, ये स्काई शॉट टाइप ही है। स्काई शॉट ही है, ये पेटी है, ये अच्छा। पेटी टाइप में है ये। पेटी है ये। ये शादी में हो सकता है। इसके अंदर कितने पीस होंगे? इसके अंदर 25, एक ही पेटी है इसके अंदर। हाँ, मतलब 25 शॉट है। 25 शॉट ऊपर 25 शॉट जाएंगे। एक ही बार एक जाएगा। और ये क्या रेट है? ये 600 रुपये का है। ये 600 रुपये का पूरा डब्बा है, 25 शॉट। एक भाइयों ये है 50 शॉट। हाँ जी। और ये देखो, ये भी ग्रीन क्रैकर्स ऊपर है। जाके इस टाइप का बनेगा। और ये इस टाइप का बनेगा जैसे इसके ऊपर ये दिख रहा है आपको। और 50 1100 शॉट है। रुपये का है। 1100 रुपये का पूरा डब्बा है, 50 शॉट। ग्रीन पटाखे आए हैं, बहुत और लेटेस्ट आइटम है। आपकी शायद फेवरेट एक्टर दीपिका पादुकोण। और ये भी बढ़िया लग रहा है यार, शादी वगैरह के आइटम है ये भी। 50 शॉट। ये है, एक ये देखो, ये भी स्काई शॉट है। ये कितने शॉट हैं? ये 30 शॉट है। ये 30 शॉट है। इसके अंदर 30 शॉट निकलेंगे। इस टाइप का स्पार्कल करेगा आसमान में जाके। ये क्या रेट है भैया? ये 600 रुपये का है। ये कुछ इस तरह का आपका, ये देख सकते हो आप। और ये देखो, ये कितने शॉट हैं? ये भी 30 शॉट है। ये भी 30 शॉट है। और ये कुछ इस तरीके का स्पार्कल करेगा और 30 शॉट निकलेंगे। इसमें अच्छा, शॉट्स बड़े निकलेंगे और पूरा क्रैकलिंग करेगा ऊपर अच्छा, जाके। इसमें बड़े शॉट निकलेंगे। ये क्या रेट है? ये 800 रुपये की रेंज में है। ये 800 रुपये का है। और ये वाला कितने बताया था आपने? 600 रुपये का है। 600 रुपये का। और नीचे वाला जो दीपिका पादुकोण, 1100 रुपये का है। अच्छा, ये 1100 का है 50 शॉट। ये 30 शॉट 600 रुपये का। ये 30 शॉट 800 रुपये का। और जैसे किसी को सस्ते, अगर किसी को सस्ते में चाहिए तो वो वाली आइटम भी दिखा रहे हैं भैया। कुछ सस्ते आइटम निकाल लें, सस्ते में चाहिए तो। काफ़ी सारे स्टॉक है इनके पास। अब भी शादी ब्याह के मतलब से, न्यू ईयर पार्टी। इसे खोल के देखते हैं इसके अंदर कैसे टाइप के शॉट होंगे। ये देखो, इसके अंदर इस टाइप के शॉट है। 60 शॉट निकलेंगे भाइयों। और ये क्या रेट है? ये 700 रुपये का है। 700 रुपये का पूरा डब्बा है ये 60 शॉट का। एवरेज क्वालिटी है। एवरेज क्वालिटी है, बेस्ट क्वालिटी ये मिलेगी आपको। ये 60 एक शॉट गाइज ये है 60 शॉट है इसके अंदर। क्रैकलिंग है, मल्टी क्रैकलिंग। विद क्रैकलिंग है, चटपटा करेगा साथ में। अच्छा, चटर पटर करेगा। दिखाना इसे को। ये उसी टाइप का होगा जैसे दिखा था ना आपको। अच्छा, वो इसमें शॉट होंगे, 60 शॉट होंगे। शॉट होंगे इसके अंदर। ये क्या रेट है? ये पड़ेगा 1200 रुपये का आपको। 1200 रुपये का पड़ेगा ये 60 शॉट। और 60 शॉट निकलेंगे। कितनी हाइट होगी इसकी? इसकी हाइट जाएगी 40 फीट हाइट जाएगी इसकी। 40 फुट हाइट जाएगी इसकी। काफ़ी बढ़िया लग रहा है ये भी। बहुत चलता है शादी में। सही है, अच्छी क्वालिटी है इसकी भी। शादी ब्याहों में काफ़ी चलता है। तो यारों, जैसे कि आप सबको पता है शादियों का सीज़न चल रहा है। और जो यहाँ पे शादी ब्याहों के लिए
पटाखे खरीदने आएगा तो एक चीज़ का ध्यान रखे, मतलब सबसे सस्ते यहाँ पे मिल जाएंगे शादी ब्याहों के लिए मुकुट वगैरह और ये माला वगैरह, ठीक है, ये सब लग रही हैं। तो मैं आपको एक एक करके दिखाता हूँ। तो चलो को दूल्हा बना देंगे हम। एक ये पगड़ी है, ये देखिए जैसे पगड़ी है, ये शादी में जाने के लिए काम आती है, जैसे समधी वमधी पहनते हैं, सब हाँ, पहनते हैं, हाँ, बाराती पहनते हैं। हाँ। ये पगड़ी सिर्फ मात्र 50 रुपए की है हमारी दुकान पे। 50 रुपए की है मात्र। और बाकी अगर आपको यकीन ना हो तो ट्राई कर लेना और भी जगह क्या रेट चल रहा है इसका। 50 रुपए की है, शादी ब्याह में बाराती वगैरह पहनते हैं इसे। और दूल्हे के लिए ये पगड़ियाँ लग रही हैं सामने, ये दूल्हे की पगड़ी है। ये देखो पगड़ी दूल्हे के लिए। ये क्या रेट है? पगड़ी सिर्फ 90 रुपए की है। 90 रुपए की पगड़ी है ये। घोड़ी पे चढ़ जाना, अपनी वीआईपी पब्लिक का दूल्हा बनेगी। ये देखिए, ये 150 रुपए की पगड़ी है। ये 150 रुपए की पगड़ी है। ये देखिए, जैसे कि इस पे बहुत प्यारी पगड़ी है। एक ये पगड़ी है, क्या रेट है? ये पड़ेगी आपको 250 रुपए की। एक अपना आई भाई पहन के दिखाते हैं, 250 रुपए की पड़ेगी। ये देखो कतई दूल्हा बन गया भाई, कतई जहर। और कुछ ये माला वगैरह ही मिल जाएंगी आप सबको यहाँ पे। मालाओं का क्या रेट अभी है? माला हमारे दुकान पे 55 रुपए स्टार्ट है। 55 रुपए से स्टार्ट है माला, ठीक है। और ये वाली माला क्या रेट है? ये माला 250 रुपए की है, जोड़ा पूरा। 250 रुपए का पूरा जोड़ा है। ये बहुत फैंसी है। एक ये देखो, ये नोटों वाली मिल जाएगी, बट ये नकली नोट वाली है, असली नोट वाली नहीं है। ये क्या रेट है? असली शादी में उड़ाएंगे। ये तो अभी माल आया नहीं है, माल आएगा बता दूंगा किसी को। अच्छा, ये माल आया नहीं है इसका। बाकी आप आओगे यहाँ पर तो मिल जाएगी। पगड़ियाँ भी है, बहुत फैंसी फैंसी है। फैंसी फैंसी पगड़ियाँ भी मिल जाएंगी। ये देखो कुछ लग रही हैं आपको, दिखाते हैं एक आध पीस और। ये राजस्थानी पगड़ी है। ये देखो कितनी बेहतरीन लग रही है, क्वालिटी काफ़ी अच्छी है इसकी। ये क्या रेट है? ये पड़ेगी आपको 800 रुपए की। ये 800 रुपए की पगड़ी पड़ेगी। एक बार डाल के दिखाओ भैया, एक बार ये भी डाल के देगी भाई, कैसी लग रही है? बढ़िया लग रही है। अच्छा, ये शादियों में चाकू यूज़ होता है। ये क्या रेट है? 60 रुपए का। 60 रुपए का चाकू है। मैंने आपको काफ़ी सारे क्रैकर्स यहाँ पे एक्सप्लोर करके दिखा दिए। और अगर आपको रेट सही लगे हों तो बिल्कुल यहाँ पर आओ। डिस्क्रिप्शन में एड्रेस है भैया का और कॉन्टैक्ट नंबर भी मिल जाएगा, तो आओ और यहाँ पे विज़िट करो। न्यू ईयर वगैरह आ रहा है तो हमने सोचा वीडियो बना देनी चाहिए अपनी वीआईपी पब्लिक के लिए। और ये शादी ब्याहों का सीज़न चल रहा है तो सारे क्रैकर्स फैंसी थे शादी ब्याहों में जो चलते हैं। तो अगर आपको रेट सही लगे तो बिल्कुल आओ यहाँ पर, ठीक है। जिसको शादी की जल्दी है वो शादी कर सकता है। और बाकी और भी ही शादी के मतलब का सामान है इन भैया के पास। तो चलो चलते हैं फिर, ब्लॉग का एंड करते हैं घर पे पहुँच के।